छिंदवाड़ा वाले गंभीर घटनाक्रम में जो फैक्ट्री जहाँ पर ये कोल्ड ड्रिप सिरप बनाया गया था अमानत स्तर से, उसके प्रोप्राइटर मिस्टर रंगनाथन को कल चेन्नई से गिरफ्तार करके यहाँ लाए हैं और आज उनको न्यायालय में प्रवेश किया गया है। किस प्रकार से लोग सभी प्रकार के जो लोग उसमें संलिप्त हैं, उनकी क्या कल्पेबिलिटी, क्या उनकी लायबिलिटी फिक्स होती है, उसके हिसाब से आगे कार्रवाई करेंगे।